गोलो तोता, तेरे बाप ने क्या तुझे भुखमरा पैदा करा का बड़वा? टोनी चिड़िया कहती है, अरे मुझको भाई, क्या तुम मेरी एक मदद कर दोगे क्या? क्या तुम मुझे 10,000 रुपए दे दोगे क्या? मुझे एक चूड़ी की दुकान डालनी है। तो मोनू कौवा कहता है, अरे टोनी चिड़िया, 10,000 रुपए तो बहुत कम है। अगर तुम बोलती तो हम तुम्हारे लिए 1,00,000 रुपए भी दे सकते थे, लेकिन अभी तो हमारी हालत बहुत खराब है। तो बाज कहता है, अरे टोनी चिड़िया, अगर मेरे पास पैसे होते तो मैं तुम्हें जरूर दे देता, लेकिन अभी मेरी हालत बहुत ख़राब है। मेरे पास नई चड्डी खरीदने के भी पैसे नहीं है। मैं फटी चड्डी पहन के काम चला रहा हूँ। तो सब पक्षी बातें करते रहते हैं। तभी वहाँ सोना चिड़िया उड़ती हुई आती है और उन पक्षियों के पास बैठ जाती है। तो टोनी चिड़िया कहती है, अरे सोना चिड़िया बहन, क्या तुम मेरी एक मदद कर दोगी क्या? मैं एक चूड़ी की दुकान लगाने वाली हूँ, लेकिन मेरे 10,000 रुपये कम पड़ रहे हैं। क्या तुम मुझे 10,000 रुपये दे दोगी क्या? सोना चिड़िया कहती है, मैं टोनी चिड़िया बहन, मैं तुम्हें 10,000 रुपये दे दूंगी, लेकिन मेरे पैसे तुम जल्दी लौटा देना। टोनी चिड़िया कहती है, मैं सोनू चिड़िया बहन, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया कि तुम मुझे पैसे दे दोगी। तुम्हारे पैसे जल्दी लौटा दूंगी, तुम फिक्र मत करना। एक बार मेरी दुकान चल जाने दो, मैं तुम्हारे पैसे 10,000 के भी 20,000 रुपये दे दूंगी। चलो अब मैं चलती हूँ, मुझे शहर में चूड़ी लेने जाना है। तुम सबके लिए मेरे घर पे दावत है, सबको हम मेरी दुकान के उद्घाटन में आना है और तुम्हें उद्घाटन में आना पड़ेगा। चलो मैं चलती हूँ। टोनी चिड़िया शहर में चूड़ी का सामान लेने चली जाती है। तो कुछ देर बाद गोलू तोता उन पक्षियों के पास आता है और कहता है, अरे मोनू कौवा, मैंने सुना है कि टोनी चिड़िया कल चूड़ी की दुकान लगा रही है। कल उसकी दुकान का उद्घाटन है। तुम उसके उद्घाटन में जाओगे क्या? और उसकी दुकान के उद्घाटन में खाना पीना क्या बना है, मुझे जल्दी बता दो। तो मोनू कौवा कहता है, अरे गोलू तोता, तेरी क्या नानी मर गई थी क्या भड़वा, जो तो इतने दिन में नजर आ रहा है? इतने दिन में नजर आने के बाद भी तो खाने पीने की बात कर रहा है भड़वा। तो सुधरा नहीं अभी तक तू भड़वा। तो बाज कहता है, अरे मुन्नू कौवा, ये गोलू तोता आज भी नहीं आता। वो तो इसको पता चल गया कि टोनी चिड़िया की दुकान का कल उद्घाटन है और इसको वहाँ खाना पीना मिलेगा, इसलिए ये यहाँ हमारे पास आ गया। वरना तो ये इसके बाप की बारात में भी नहीं जाता, क्योंकि ये बहुत बड़ा आलसी है और बहुत बड़ा पलीत और पनौती भी है। अरे मेरे पक्षिया, मैं बस ये पूछने आया हूँ कि कल तुम टोनी चिड़िया की चूड़ी की दुकान के उद्घाटन में जाओगे या नहीं जाओगे? तुम्हारे साथ चलूंगा अगर तुम जाओगे तो, और अगर तुम नहीं भी जाओगे तो भी मैं अकेला ही चला जाऊंगा, क्योंकि मुझे खाना पीने का बहुत शौक है। टोनी चिड़िया कहती है, अरे गोलू तोता भाई, हम सब पक्षी कल टोनी चिड़िया बहन की दुकान के उद्घाटन में जरूर जाएंगे, वहाँ खाना भी खाएंगे। तो फिक्र मत करो, तुम्हें भी साथ ले जाएंगे। फिर अगले दिन सब पक्षी टोनी चिड़िया की दुकान के उद्घाटन में चले जाते हैं और वहाँ पहुँच जाते हैं। तो टोनी चिड़िया की चूड़ी की दुकान दिखाई देती है जो बहुत खूबसूरत होती है। तो मोनू कौवा कहता है, अरे टोनी चिड़िया, तुम्हारी दुकान तो बहुत अच्छी है और तुम्हारी दुकान इस इलाके में बहुत अच्छी चलेगी। अरे टोनी चिड़िया बहन, हमारे दुकान में कोई कमी नहीं आएगी। तुम्हारे दुकान एक बार चल गई तो पैसे ही पैसे की बारिश होगी, लेकिन बस हमारे ऊपर भी कुछ तुम छींटे गिरा देना, हम तुम्हारा एहसान बंद रहेंगे। तो सोनू चिड़िया कहती हैं, मैं टोनी चिड़िया बहन, मैं तो तुम्हें यह दुआ दूंगी, तुम हमेशा माला माल रहो, तुम्हारे पैसे की कभी कमी ना आए, तुम जंगल के हर पक्षियों को अपनी चूड़ी पहनाओ। टोनी चिड़िया कहती है, तुम सबका बहुत बहुत शुक्रिया कि तुम मेरे बुलाने पर आए और तुम मेरी खुशी में आए और तुमने मेरा हौसला बढ़ाया। तुम्हारा मैं दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ। तुम बहुत अच्छे पक्षी हो, तुमने मेरा बहुत साथ दिया। तो गोलू तोता कहता है, अरे टोनी चिड़िया बहन, बहुत हो गई तारीफ है, अब ये बताओ कि खाना पीने का इंतजाम क्या है? मुझे बहुत भूख लग रही है। तो मोनू कौवा कहता है, अरे गोलू तोता,
तेरे बाप ने क्या तुझे भुखमरा पैदा करा का बड़वा? जब देखो जब खाना पीना मांगता रहता है बड़वा। तो टोनी चिड़िया कहती हैं, अरे पक्षियों तुम लड़ो मत, मैंने तुम्हारे लिए खाना पीना बनाया है और गोलू तोते के लिए तो स्पेशल अचार मेंढक का भी बनाया है। फिक्र मत करो, जल्दी से तुम खाना खा लो, रात होने से पहले तुम घर पहुंचना भी है। और खाना खाकर अपने घर की ओर निकल जाते हैं। हमारी वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना।